अस्सलाम वालेकुम जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SSER चैनल में आपको खुशामदीद जी। ये एक चाइना का 20 एम्पेयर इलेक्ट्रॉनिक चार्जर है जी। ये हमारे पास आया है रिपेयरिंग के लिए। अब इसको देखते हैं कि क्या फॉल्ट है, फिर इसकी ट्रबल शूटिंग करते हैं। इसको हम जी AC में लगा के देखते हैं कि क्या कर रहा है। AC सीरीज में लगाएंगे जी, ताकि कोई प्रॉब्लम भी हो तो कोई मसला ना बने। ये देखें जी, हमने इसे AC में लगाया, इसकी रेड लाइट ग्लो कर रही है। ये देखें इसकी रेड लाइट ग्लो कर रही है, उसका फैन नहीं चल रहा है। फैन नहीं चल रहा है जी। ये इतना फॉल्ट है जी। ये राइट लाइट और फैन उस वक्त चलना चाहिए जब इसके साथ बैटरी कनेक्टेड हो जी, फिर चलना चाहिए इसको। लेकिन ये तो ऐसे ही चल रही है। ये देखें जी, इसके एलिगेटर क्लिप्स, इनके साथ कोई बैटरी भी कनेक्ट नहीं है। और ये देखें, जब भी इसको पावर ऑन करते हैं तो रेड लाइट ग्लो हो जाती है। अब हम इसको खोलते हैं जल्दी जल्दी से, फिर आपको दिखाते हैं इसमें क्या फॉल्ट है और इसे कैसे ठीक करना है, इसकी ट्रबल शूटिंग कैसे करनी है। लो जी, चार्जर को हमने खोल लिया जी। इसके अंदर जी आप देखें जी, कितने जाले लगे हुए हैं, मकड़ियाँ मरी हुई हैं जी। बहुत ज़्यादा मिट्टी अंदर गई है इसको जी। ब्लोअर से साफ़ करते हैं जी, बहुत बुरा हाल है। कंपोनेंट्स सही से नज़र ही नहीं आ रहे। तो फिर देखते हैं जी क्या फॉल्ट है इसको। इसको साफ़ कर लें जी। चार्जर जो को हमने खोल लिया जी। ये चार्जर पहले भी जल चुका था बहुत बुरी तरह से, इसके प्रिंट जल गए थे। ये देखें बिल्कुल जल गया था। ये हमने पहले भी रिपेयर किया था, तकरीबन 1.5-2 साल हो गए हैं जी। ये देखें, इसका चॉपर भी काला हो गया था, ये भी जल गए थे, प्रिंट जल गए थे इसके। बहुत बुरी तरह से जला था ये चार्जर। ये कोयल वगैरह भी जल गई थी। तो अब हम इसको चेक करते हैं जी। ये ट्रांसटर होता है जी पंखे के लिए जिम्मेदार, जो पंखे को कंट्रोल करता है जी। अब जी हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे जी। मीटर को 20 वोल्ट DC पे हमने सिलेक्ट कर लिया है। इसकी पावर सप्लाई लगाकर अब इसके वोल्ट चेक करेंगे, वोल्ट कितने आ रहे हैं DC में। पावर सप्लाई को ऑन कर दिया जी हमने। इस जंपर से चेक करेंगे जी, नेगेटिव इधर और पॉजिटिव इस तरफ। जी 13.94 वोल्ट आ रहे हैं, वोल्टेज बिल्कुल ठीक है। इस ट्रांजिस्टर में मसला होगा जी, जहाँ इसमें कैसी लगा होता है उसमें मसला होगा। अभी देखते हैं इसको खोल कर। इधर वोल्टेज नहीं आ रहे क्योंकि इधर ट्रांजिस्टर लगा होता है जो इसको
बेसिंग से ऑन करता है जब इससे बैटरी टच होती है। इसे खोल कर देखते हैं जी। अब ये ट्रांजिस्टर है जी इसका। इसको चेक करते हैं जी। C2655 नंबर होता है इसका। इस ट्रांजिस्टर को चेक करते हैं कि ये शॉर्ट तो नहीं हुआ हुआ। ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल कर देखते हैं जी, फिर इसको चेक करते हैं। ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल कर देखते हैं जी। ट्रांजिस्टर को निकाल लिया जी बाहर हमने। अब हम इसे चेक करते हैं कि शॉर्ट जो लीक वगैरह तो नहीं है। ये कन्वेयर ट्रांजिस्टर होता है। हाँ जी, 5 बारी। हाँ जी, ट्रांजिस्टर शॉर्ट है जी। इस चार्जर का हमने ट्रांजिस्टर उतारा जी। C2655 है ट्रांजिस्टर, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी बेस चेक करते हैं जी, फिर देखते हैं क्या बनता है। AC सप्लाई हमने लगा दी है जी। इस मीटर को हमने 20 वोल्ट DC पे सिलेक्ट किया हुआ है। तो हम क्या करते हैं जी, ये वोल्टेज आ रहे हैं जिसमें से बेस आ रही है जी 675 वोल्टेज भी आ रहे हैं। मीटर ये IC का फॉल्ट हो सकता है, जिस IC का फॉल्ट हो सकता है कि जब बैटरी अटैच हो तब इधर बेस आनी चाहिए। यहाँ पर विदाउट बैटरी के बिना बेस आ रही है। और ये IC भी हीट हो रहा है जी। इस IC को चेंज करते हैं जी। अब फिर ट्रांजिस्टर लगा के देखेंगे जी। इस IC को रिप्लेस करते हैं जी। अब ये IC हमने
उतार लिया जी। और ऐसे को रिप्लेस कर गए जी, दूसरे ऐसे लगाते हैं जी। ये है जी न्यू बाई सी, इसको लगाते हैं जी LM 358। ये कैसा SMD IC है जी SMD। इस साइज को बहुत एहतियात से लगाएं जी। इसको मैंने लगा लिया जी। अब चेक करते हैं इसको। इसको हमने चेंज कर लिया जी। तो अब आपको बेस लगाते हैं जी। पहले बेस 6.75 वोल्ट आ रही थी, जो नहीं आनी चाहिए थी, ज़्यादा थी जी। बेस इतनी तब आनी चाहिए जब इस पर बैटरी अटैच हो जी। विदाउट बैटरी इतनी आ रही थी। अब दिखाते हैं जी। ये देखें जी 1.40 है, ठीक है जी। 1.40 वोल्ट बेस आ रही है जी इधर। अब हम इसमें ट्रांसफर लगा के देखते हैं जी कि हमारा फॉल्ट क्लियर हुआ कि नहीं। उम्मीद है इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। अब ये ट्रांसफर हम इसमें लगाते हैं जी।
ट्रांसफर लग गया जिसमें। अब इसको चेक करते हैं जी। हमारा चार्जर बिल्कुल ओके हो चुका है जी। अब इसको ऑन करके देखते हैं। ये हो गया, ऑन हो गया, ये ऑन हो गया जी। फैन अब नहीं चल रहा जी। आप देख लें, पहले ये फैन जब ऑन करते थे तो चल पड़ता था, अब नहीं चलता जी। ये ठीक हो गया जी बिल्कुल। अब जब इससे बैटरी लगाएंगे जी, इस वक्त ही फ़ैन ऑन होगा। जब बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी तो फ़ैन ऑफ हो जाएगा जी। तो इसको हमने ओके कर लिया जी बिल्कुल। जी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। वीडियो अच्छी लगे लाइक और कमेंट करें और दोस्तों से शेयर करें। और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ जी।